हेलो। स्वागत है आपका मेरे बॉस के चैनल हरधन व्लॉग पे। और मेरे बॉस हैं हरधन सिंह। मैं हूँ आपका आइस हीरो। आज हम बर्फ की शक्तियों से पूरी दुनिया को करेंगे तबाह। तो हरधन सिंह जी, आप अपना इंट्रो दे दीजिए। हेलो एवरीवन, मैं हूँ सिंह धुरी पंजाब से। आज के इस वीडियो में हम खेलने वाले हैं स्नो हीरो। हमारा ये हीरो खड़ा बर्फ वाला, इसका चेहरा देखिए कैसा है। आराम से बोल रहा हूँ, इसे ना सुन जाए कि ये कहीं मेरे ऊपर बर्फ फाइट कर दे। चल भाई शुरू हो जा। हरधन सिंह जी का ऑर्डर आया और मैं शुरू हो गया। अबे चल चिल्लाती रहे। एम्बुलेंस रोक। तेरी ऐसी की तैसी कहाँ से फोड़ डालूंगा तेरा। तेरी तेरी अबे यो मार डाला। आर्मर आर्मर आर्मर। ओ यार, किसी ने देख तो नहीं लिया? तूने देखा तो नहीं पुलिस वाली? चल बाय बाय, मैं तेरी बाइक चुरा के जा रहा। अरे यार, कितनी बेकार बाइक है। चलती तो है लेकिन मुड़ती नहीं। अबे यार, तेरी खटारा बाइक, ऐसी खटारा बाइक फोड़ दी। आय अपनी गड्डी इधर दे दे बे। अपनी गड्डी दे इधर टड्डी। अबे टड्डी दे दे अपनी गड्डी। मारे को अपनी गड्डी दे दे बाबा। हाय, हम अब इसकी गड्डी लेकर निकल चुके हैं, लेकिन तबाही करने के लिए कोई चज्ज की चीज तो चाहिए। यो ओ हे हरधन बॉस, आपकी यार बातें अगर हो गई हो, अभी मैं बोल लूँ वीडियो में? हाँ भाई यार बोल ले, मुझे तो कोई चक्कर नहीं। चलो अभी हम पार्क कर देते हैं अपनी गड्डी, और इसे भी हम उड़ा देंगे अपने इस हेलीकॉप्टर से। अबे यार बैठ जा। हेलीकॉप्टर में मैं बैठा तो था एक बार, बैठ गया। उससे पहले हम ये टड्डी गड्डी को उड़ाएंगे। उड़ जा रे सिम सिम। बूम बूम, फट गई। चलो अभी बाकियों की बारी आ गई है। Now others turn is come। अबे तू साले, सॉरी गलत बोल गया। अबे यार तू रुक जा तेरी। अबे यार भाई हरधन, इट इज नॉट फेयर भाई यार, इट इज नॉट फेयर। आई एम सेइंग यार, इट इज नॉट फेयर। जरा बात यार, आप इंट्रोडक्शन दे जा रहे हो। सॉरी इंट्रो नहीं, आप ही मतलब कि यार बोल ही जा रहे हो, मतलब कि अभी मैं करूँगा तबाही।
आप कुछ नहीं करेंगे, अभी मेरी तबाही देखिए और आप ये वीडियो देखिए। मैं करूँगा तबाही, आप करेंगे वीडियो को लाइक। तो भाई हरदन सिंह जी ने कह दिया है कि वीडियो को लाइक करना है। बोलो यार, कुछ तो बोल दो भाई। हरदन भाई कुछ तो बोलो। ओ सॉरी मैं कहीं चला गया था। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दियो। हाँ ओ ओ बच गई भाई। ओ बूम बूम पटाखा। फट जा यार, ये ट्रक की नहीं ये फटता। फट तू, फट और फट। मेरी चाल में हर कोई फल जाता है, जो भी मेरे सामने आता है हर कोई हमेशा मर जाता है। मार डाला। चल एम्बुलेंस चल। ओ एम्बुलेंस आएगी अपने बचाने, देखते जाइए। एम्बुलेंस का तो पता नहीं, लेकिन वो जरूर आ गए बुड्ढी उन्हें लेके गड्डी। अब तो यार ये वाट लगेगी पूरे ये लोगों की। आह आह आह। ओए ये कौन बोला था? मैं भूतनी। इस वीडियो को प्लीज लाइक कर देना। बाय। ओए मारा मारा तेरी हेलीकॉप्टर के बच्चे। अबे पुलिस वाले हेलीकॉप्टर। हाँ पुलिस वाले हेलीकॉप्टर मर गया, चला गया लगता है पुलिस वाला हेलीकॉप्टर। हो नाउ आई एम टेंशन फ्री। अभी मैं टेंशन फ्री हो चुका हूँ। अरे यार टेंशन तो मुझे पड़ी थी, ये हीरो बोल रहा है मैं टेंशन फ्री। हीरो तो अपने आप को यार टेंशन फ्री कह रहा है। टेंशन जिसे पड़ी थी उसने तो बोला नहीं कि मैं टेंशन फ्री हूँ, लेकिन जिसे नहीं पड़ी थी वो बोल पड़ा। मार दूंगा, हड्डी पतली पिचका दूंगा। यार मुझे अच्छे से बोलने दे, मेरी आवाज़ मत खराब कर यार हरदन। हरदन भाई यार ये अच्छा नहीं किया। अरे यार मैंने अभी यार मैं तुझसे ही सारी तबाही भी करा रहा हूँ पैसे, लेकिन पता नहीं कहाँ से बन गए। हेलीकॉप्टर आया, हेलीकॉप्टर आया। फट के जाएगा लगता है ये भाया, मरेगा। That's the point from where helicopter will go. अरे यार हमें वो पॉइंट मिल गया उसका। ओ हेलीकॉप्टर यार। ओ शिट। सो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। इस अब तक के लिए प्लीज़ टाटा बाय बाय। अबे यार तेरा अगर इंट्रोडक्शन सॉरी तूने अगर बोल लिया हो तो अभी मैं बोलूँ। हाँ भाई अर्दन बोल ले कोई प्रॉब्लम नहीं। चलो प्लीज़ वीडियो को कर देना लाइक, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक तो यार करना बनता है, बोल ही दिया। सब अगर हो मेरे चैनल पे नए तो कर दो इसे सब्सक्राइब और ठोक दो घंटी। सो मिलते हैं इसके अगले पार्ट में। पार्ट 2 देखने के लिए
प्लीज़ मेरा चैनल कर दो सब्सक्राइब।